अस्सलाम वालेकुम क्लास सेवन्थ, होप यू विल बी फाइन। हेयर आई एम योर टीचर साइमा असलम टू टीच यू न्यू ऑक्सफोर्ड मार्टन इंग्लिश। स्टूडेंट्स, यस्टरडे वी हैव स्टार्टेड आवर फर्स्ट यूनिट एडवेंचर्स ऑफ इजाबल, एडवेंचर्स ऑफ इजाबल, एंड वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द पोएट, अबाउट द पोएम एंड सम डिफिकल्ट वर्ड्स एंड देयर मीनिंग। नाउ स्टूडेंट्स, टूडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द रीडिंग एंड एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम। Students, you know that the poet of the poem, Ojan Nash, loved to rhyme, and you can also see a beautiful rhyming scheme in this poem also. Students, here the poet describes the four adventures of Isabel, and each adventure consists of five couplets, or a set of two lines, one and two. Are a set of two lines about the same length that rhyme at the end. Mean कि हर couplet में दो lines ऐसी हैं जिनके end पे same sound आ रही है, जिनके ending sound बिल्कुल same आ रही है। Mean bear, care, rhyminous, caminous, made you, ate you, worry, scurry, cheer up, bear up। इनकी एंडिंग साउंड बिल्कुल सेम आ रही है, इनकी एंडिंग साउंड की जो प्रोनाउंसिएशन है वो सेम आ रही है, इसको हम राइम स्कीम कहते हैं। नाउ स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट द एक्सप्लेनेशन ऑफ द पोएम। इजाबल मेट एन एनॉर्मस बियर। एनॉर्मस मीन वेरी बिग, वेरी ह्यूज इन साइज। इजाबल डिडेंट केयर, इजाबल डिडेंट वरी अबाउट द बियर। द बियर वॉज हंग्री, हंग्री मीन हैविंग एपिटाइट। द बियर वॉज रैवनस, रैवनस मीन एक्सट्रीमली हंग्री। The bear's big mouth was cruel, cruel meant terrible, and cavernous, cavernous meant very large. The bear said, Isabel, glad to meet you. The bear said, Isabel, glad to meet you. I feel happy to meet you. How do, Isabel? Now what you will do? Isabel, I'll eat you, I will eat you. Isabel didn't worry, Isabel didn't worry, or Isabel was not in a panic condition. Isabel didn't scream, scream mean shout, or scurry, scurry mean move quickly with short steps. She washed her hands and she straightens her hair up, means she washed her hands and she straightens her hair up, mean she was in a condition to face the situation. She ready herself to face the situation or to face the condition. Then Isabel quietly ate the bear up. Then Isabel quietly ate the bear up, mean instead of being worrying about the bear, or instead of being worrying, or instead of being afraid of the bear, the Isabel quietly ate the bear up. Students, from the first adventure of Isabel, we comes to know that इजाबल का जो पहला एडवेंचर है वो उसका बियर के रिलेटेड है या बियर के साथ है। उसे एक बियर मिलता है जो कि साइज़ में बहुत बड़ा है और उसका फेस भी बहुत बड़ा है। इजाबल उस बियर को लेके परेशान नहीं होती, वो जो बियर है वो इजाबल को खाना चाहता है। उससे कहता है कि मुझे तुमसे मिलके बहुत खुशी हुई, मैं तुम्हें खा जाऊँगा। इजाबल इस कंडीशन में, इस सिचुएशन में परेशान नहीं होती, ना ही वो शाउट करती है, चिल्लाती है, ना ही वो इस सिचुएशन से भाग जाती है, बल्कि वो खुद को रेडी करती है इस सिचुएशन को फेस करने के लिए या इस हालत को फेस करने के लिए, और वो बहुत पुरसकून रहते हुए उस बियर को खा जाती है। स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैं आपको साथ ये भी बताते चलूँ कि हर कपलेट की जो एंड वाली टू लाइंस हैं वो क्या कर रही है, वो कॉमिक क्रिएट कर रही हैं, वो ह्यूमर क्रिएट कर रही हैं कि कैसे एक छोटी सी लड़की है वो बहुत बड़ी बड़ी बलाओं का मुकाबला करते हुए कैसे उनको आराम और सुकून से उनको डील कर रही हैं। द सेकेंड एडवेंचर्स ऑफ इजाबेल इज़ अबाउट द विच। One in a night as black as pitch, Isabel met a wicked old witch. Wicked mean morally bad, witch mean old witch. The witch's face was cross and wrinkled. The witch was old, and just like the old people, the witch's face was cross and wrinkled. The witch's gums with teeth were sprinkled. Witch gums, gums mean the dense tissue which covered the adjacent parts of the jaws. Then gums, we can say the masure, with teeth were sprinkled, means the which had some teeth, so his gums were sprinkled, means spread out. Ho ho, Isabel, the old witch crowed. Old witch crowed mean shouted delightedly.
The old witch crowd. Old witch was shouted delightedly, "I'll turn you into an ugly doll." Mean he was saying that Isabel, I will turn you by my curse into an ugly toad, into an ugly frog, or into an unpleasant creature. Isabel didn't worry. Isabel again didn't worry about the situation. Isabel didn't scream. Isabel didn't scream. Neither Isabel shout or neither Isabel moves from the situations. She showed no rage mean violent anger. She showed no rancor. Rancor mean bitterness or disturbance. She was never in a panic condition. She was very cool and she was facing all the adventures with courageously, bravely, and she was also enjoying all the situations. She turned the witch into milk and drink her. At the end, turned the witch into milk and drink her. मीन्स कि जो उसका विच के साथ एडवेंचर है, उसको एक वो बिल्कुल स्याह काली रात में एक विच मिलती है जो कि उसको देखने में ही बुरी महसूस होती है. वो बुरी चुड़ैल होती है, उसके मुंह में दांत भी कम होते हैं और उसका जो चेहरा होता है उस पर बहुत ज़्यादा झुर्रियाँ पड़ी हुई होती हैं. वो उसको जब देखती है तो वो खुशी से चिल्लाने लग जाती है. उससे कहती है कि इसाबेल, अब तुम क्या करोगी, मैं तुम्हें अपनी ताकत से एक अगली टोट में तब्दील कर दूंगी. इसाबेल इस कंडीशन में भी परेशान नहीं होती, ना ही वो घबराती है इस सिचुएशन में, बल्कि वो रेडी होती है इस विश के साथ मुकाबला करने के लिए. वो तैयार होती है, वो किसी किस्म की पैनिक कंडीशन में नहीं जाती, बल्कि वो आराम सुकून के साथ इसाबेल उस विच को मिल्क में टर्न कर देती है, दूध में तब्दील कर देती है और उसको पी जाती है. इसकी भी एंडिंग टू लाइंस हमें यहाँ पे कॉमिक या ह्यूमरस कंडीशन ही बता रही हैं. इसाबेल का जो थर्ड एडवेंचर है वो हम डिस्क्राइब करते हैं या डिस्कस करते हैं. इसाबेल मेट अ हिडियस जायंट. जायंट मीन जिन या दियो. हिडियस मीन अगली. इसाबेल कंटिन्यूड सेल्फ रिलायंट. मीन इसाबेल डिडेंट वरी अबाउट द जायंट. Isabel was able to rely on. Mean he was confident. The giant was hairy. Hairy mean having muscles. The giant was horrid. Horrid mean unkind. He had one eye in the middle of his forehead. Students, you can imagine a person who had one eye in his forehead and how he looked like. He looked like unkind and horrified. Good morning, Isabel, the giant said. The giant said, Isabel, good morning. I'll grind your bones to make my bread. Now I will grind your bones to make my bread. Isabel didn't worry. Isabel didn't worry also. Isabel didn't scream or scurry. Isabel didn't shout or Isabel didn't scurry or Isabel didn't move from the situation. She nibbled. Nibbled mean bite. The zwieback mean toasted crisp bread. That she always fed up mean that she always ate to get strength or to gain strength. And when it was gone, when it was finished, she cut the giant's head off. She cut the giant's head off. स्टूडेंट्स, इसका जो थर्ड एडवेंचर है वो एक जायंट के साथ होता है. जायंट मीन जाइगेंटिक पर्सनैलिटी. वो जब उसको मिलता है, दियोकामत पर्सनैलिटी मीन शख्सियत, लेकिन वो बिल्कुल भी उसको देख के परेशान नहीं होती, बल्कि वो पूरे एतमाद रहती है. उस जायंट के बहुत ज़्यादा बाल होते हैं और वो बहुत ज़्यादा खौफनाक किस्म का दिखाई दे रहा होता है, क्योंकि उसकी एक ही आँख होती है जो कि उसके फोरहेड यानी माथे पे नज़र आ रही होती है. वो उसे कहते हैं कि गुड मॉर्निंग इसाबेल, मैं अब तुम्हारी हड्डियों को इस्तेमाल करूँगा अपनी खुराक के लिए. इसाबेल डिडेंट वरी. इसाबेल इस कंडीशन में भी परेशान नहीं होती और ना ही वो किसी किस्म की पैनिक कंडीशन में जाती है, बल्कि वो क्या कर रही है, वो टोस्टेड क्रिस्प ब्रेड खा रही है, जो कि वो हमेशा खाती रहती है अपने आप को ताकतवर बनाने के लिए. और वो क्या करती है, जब उसकी वो ब्रेड ख़त्म हो जाती है तो वो बहुत आराम और सुकून के साथ जायंट का जो हेड है वो भी कट कर देती है. From these two lines, we come to know that Isabel was such a really brave and courageous girl. Isabel का last adventure है जी students. Isabel met a troublesome doctor. Troublesome doctor mean a doctor who had some problems with himself also. He punched mean a strike with the fist. Hit mean आप किसी को ऐसे मुक्का मारें या punch बना के उसके साथ उसको किसी भी जगह पे punch करें. And he poked till he really shocked her.
एंड पोक्ड मीन पिंच करना, डॉक्टर की जो कंडीशन थी वो जस्ट लाइक पंचिंग एंड पोक की थी, मीन कि वो फिश के साथ उसको हिट कर रहे हैं या उसको पिंच कर रहे, और इजाबेल उसकी कंडीशन को देख के रियली शॉक थी, रियली वरीड थी। द डॉक्टर्स टॉक वॉज ऑफ कर्व्स एंड चिल्स, जो डॉक्टर्स की कन्वर्सेशन थी वो कर्व्स एंड चिल्स से रिलेटेड थी, मीन्स उसको खुद में ही बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जो कि वो फेस कर रहा था। एंड द डॉक्टर्स सैचल बर्स्ट विद पिल्स, और सैचल मीन स्मॉल बैग डैट वी यूज टू कैरी समथिंग, बर्स्ट मीन फिल्ड होना, फिल्ड अप होना विद पिल्स, पिल्स मीन डिफरेंट काइंड ऑफ पिल्स। द डॉक्टर सेट अन टू इजाबेल, द डॉक्टर सेट टू इजाबेल स्वेलो दिस टू एट दिस, इट विल मेक यू वेल एंड यू विल फील बेटर। इजाबेल इजाबेल डिडेंट वरी, इजाबेल डिडेंट वरी, इजाबेल डिडेंट स्क्रीम आर्स करी, इजाबेल डिडेंट स्क्रीम आर्स करी अबाउट दिस कंडीशन आल्सो। शी टुक दोज पिल्स फ्राम द पिल कनकोटर, पिल कनकोटर मिल मेकर, पर्सन हु मिक्सिस इन्ग्रेडियंट्स टू मेक समथिंग, मीन उसने डॉक्टर के बैग से वो तमाम पिल्स ले ली। एंड इजाबेल कामली क्योर दी डॉक्टर, जब उसने डॉक्टर के बैग से तमाम पिल्स ले ली तो उसने डॉक्टर्स को ये फील करवाया कि नाउ यू कैन फील बेटर, नाउ यू विल फील बेटर। स्टूडेंट्स, इट वॉज आर टूडेज लेक्चर, होप यू विल अंडरस्टूड इट। एंड डियर स्टूडेंट्स, वी हैव डिस्कस्ड फोर एडवेंचर्स ऑफ इजाबेल। ओके स्टूडेंट्स, यू हैव टू रीड द होल पोएम अगेन फॉर टू आर थ्री टाइम्स फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, एंड यू विल टेल मी दैट विच एडवेंचर्स यू लाइक्ड मोस्ट, एंड यू विल राइट योर व्यूज इन द कमेंट बॉक्स। आई विल वेट फॉर योर कमेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।